सभी भाइयों को राम राम। आपका हमारे नए ब्लॉग में स्वागत है। अभी सुबह लगभग 8 बज रहा है और हो सकता है कि आज हम लोग जपला निकले, कुछ काम है। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में जल्दी। देखिए हम लोग अब जपला जा रहे हैं। आज कुछ काम है, बाइक का सर्विसिंग करवाना है, बिया हुआ लेना है खेती के लिए, और बैंक में भी थोड़ा बहुत काम है। रेलवे क्रॉसिंग का जाम है ये जपला का। ओवर ब्रिज बनने के बाद भी यहाँ पे रेलवे क्रॉसिंग में जाम बहुत लगता है। यही बात है, ओवर ब्रिज बनने का जपला में कोई फ़ायदा नहीं हुआ जपला के लोगों के लिए। यहाँ पे जाम लगते ही रहता है, जाम का कोई सलाह तोड़ नहीं है। यहाँ रेलवे क्रॉसिंग तोड़ ताड़ देता है आदमी है पार होने के चक्कर में। ये है जपला। हम लोग पहुंचने वाले हैं, गाड़ी सर्विसिंग करवाना है। सर्विसिंग में गाड़ी घुस रहा है। सर्विसिंग सेंटर बजाज ऑटो बाइक्स 2 व्हीलर का सेंटर है बजाज का। इधर बाथरूम है, उधर गोलू जी है, अमन जी है, तीनों हम लोग आए हैं सर्विसिंग करवाने। गाड़ी धोआ रहा है, इसके बाद सर्विसिंग पर चढ़ेगा। चढ़ता है तो फिर दिखाते हैं। किलोमीटर बढ़िया से नहीं चला। मीटर तो ठीक बात, मीटर 1 नंबर है, चल रहा है फर्स्ट क्लास। पहला बार ऐसा साला फिल्टर देख रहे हैं। मेरा स्कूटियों में था तो नहीं देता है, कभी भी देखिएगा बाजार में देता है, एथी में देता है, हाँ हीरो में ये देता है गोल वाला कूट वाला। हाँ बाकी सब में जितना में देता है ऐसे रहता है। हाँ अब उसको बोलते हैं ना पीट के या तो फिर वो हवा हाँ हवा से मार के साफ हो। हम लोग क्या करेंगे ना कि
धो के हाँ। फिर वो तेल में डाल के ना हाँ। जैसे अभी है ना ये हाँ। ऐसे करके लगा देंगे। तो अभी धोने का जरूरत नहीं है। नहीं मेरा वैसा आप देखो अभी क्या करते हैं। धोइएगा खोल के देखना चलिए बढ़िया है। फाइनली गाड़ी का सर्विसिंग पूरा हो गया और हम लोग जा रहे हैं काउंटर पर बिलिंग करवाने। अब बिल हो जाएगा कुछ देर में। ये काउंटर है। बबलू बाहर धूप सेक रहा है। चलिए बबलू से मिलाते हैं फिर से। चलिए जी, चलिए बिलिंग करवाना है। सर्विसिंग फाइनली हो गया है बजाज शोरूम में। अब गाड़ी निकल रहा है धीरे धीरे। हम ले लगे यहाँ खड़ा ही है, साला आते नहीं थे। चल एगो चीज से कहियो चल ना बाहरी हमारे। देखिए यह जपला का नहर मोड़। ये डायरेक्ट चल जाता है पचहत्तरपुर होते हुए ये रोड चल जाएगा डाल्टनगंज और इधर ही जपला जाएगा। जपला से बहुत सारा निकलता है। उधर हैदरनगर जाएगा, उधर टेहरी जाएगा, औरंगाबाद जाएगा। बहुत सारा अंदर से रोड है जपला से। चलो देखिए पीएनबी बैंक में आते मेरा काम नहीं हुआ। अमन अभी अपना काम करवा रहे हैं। हम लोग वेट कर रहे हैं बाहर धूप में। अंदर पूरा ठंडा लग रहा है इसलिए बाहर हैं। आते हैं अमन, उसके बाद घर निकलेंगे हम लोग और थोड़ा बहुत कुछ काम है यहाँ पे। उसके बाद बैंक का काम लगभग हो गया, मेरा भी और अमन का भी। तो हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। अब थोड़ा हम लोग मार्केट की ओर घुस रहे हैं। जपला मार्केट सबको दिखाते हैं। थोड़ा सा भीड़ भाड़ तो बहुत ज़्यादा है। चलिए धीरे धीरे चलते हैं मार्केट की तरफ। देखिए मार्केट का नज़ारा। भीड़ लगभग यहाँ पे रहता ही है पर डे। थोड़ा सा पर्व त्यौहार के मौसम में कुछ ज़्यादा ही भीड़ हो जाता है यहाँ पे। तो हम लोग निकलते हैं, काम लगभग हो गया, फिर तो काम बचा। ये जपला का इधर से भी रास्ता छठ पोखरा है, देख सकते हैं। इधर सूर्य मंदिर है। इधर रेलवे क्रॉसिंग से हम लोग क्रॉस करेंगे। रेलवे क्रॉसिंग जो कि हमेशा ही बंदे रहता है। अभी भी बंदे हैं। देखिए देखते कब खुलता है। दूसरा ट्रेन आ रहा है। एक ट्रेन तो पास हो गया। क्रॉसिंग में फंसने का मतलब रहता है कि आधा घंटा क्रॉसिंग खुल गया है। अपना गाड़ी जाम में फसल था क्रॉसिंग। अरे तेल गाड़ी में तेल लेना है। बोरे बोरे रहता हूँ क्या? चल गो।
रास्ता यहीं ख़त्म होता है हम लोग के रोड में। था गंगवार रोड, यह देवरी रोड। देखिए चेकिंग लगा हुआ है, इसलिए हम लोग पास हेलमेट नहीं है, हम लोग को मुड़ के जाना पड़ेगा दूसरे रास्ते से। सोचे थे कि आप लोग को समोसा दिखाएंगे, लेकिन अब चेकिंग लगल है, फिर घूम के जा रहे हैं। पकड़ा के दिखाते लेकिन पैसा नहीं है। ये पाइपलाइन बीच रहा है सोन नदी में से, उसके लिए पाइप आया है। देखिए कितना पाइप है, कितना ट्रक में है अभी, और कितना यहाँ पे उतर गया है अभी। ये रास्ता थोड़ा सा ठीक नहीं है, लेकिन जब चेकिंग लगता है तो गाड़ी ये रास्ता से जाता है। आप लोग जिसके पास पेपर वगैरह नहीं होता है, हेलमेट नहीं होता है, यही रास्ता से निकलता है। यही से पढ़ के हम लोग बाहर आए हैं। लगा हुआ है अंग्रेजों का टाइम का स्कूल है, अब रिपेयर हो गया है। है देवरी ओपी थाना। देवरी ओपी अक्सर आया जाया करते हैं हम लोग थाना में। ना जी, दूर दूर पहुँचाने आते थे, कांड करके नहीं आए हैं अभी। ये देखिए फैक्ट्री का गेट था, इधर से ट्रेन लाइन है, वहाँ से फैक्ट्री में घुसता था। यहाँ पे सीमेंट का फैक्ट्री था, तो सीमेंट। एक बार आपको फैक्ट्री का हम अलग से ब्लॉग जरूर दिखाएंगे। ये रास्ता है सोन नदी के पास, ही रास्ता निकलता है शमशान घाट के पास। इधर ही से निकल के थोड़ा सा लॉन्ग पड़ता है चेकिंग से बचने के लिए, लेकिन ठीक के रास्ता है मिला जुला के। तो लगा गाड़ी रोका जाएगा अभी, शमशान घाट पास रोकना है ना? हाँ रे, हाँ। थोड़ा सा वहाँ के लेंगे सोनवा के। देखिए क्या शानदार नज़ारा, सोन नदी का व्यू आपको देखने को मिल रहा है। और उसके आगे ग्वालिया पहाड़, जहाँ से पत्थर आता था फैक्ट्री में। बोलिए पहाड़ नहीं है, सोन नदी के उस पर आपको तो नाम है पहाड़वा के। बस सोन नदी के बीचों बीच से उधर हमारा बिहार पड़ जाता है, इधर झारखंड है, उधर साइड में बिहार, इधर साइड में झारखंड। देवरी का शमशान घाट गवर्नमेंट द्वारा निर्माण किया गया, यहाँ पे निर्माण किया गया है शमशान घाट का। गवर्नमेंट शमशान घाट है ये। देखिए हम लोग सोन नदी के पास पहुँच गए हैं। यह सोन नदी, यहाँ से नाव लगता है उस पार करने के लिए, और वहाँ से ट्रैक्टर से आपको, उसके बाद बालू है पूरा, खेती उती भी बीच में होता है। उसके बाद उस पार बिहार है, इधर शमशान घाट है, उधर नाव घाट है। कुछ दिन बाद यहाँ पे मेला उला लगेगा 14 को, मकर संक्रांति को, उसका वीडियो आपको देखने को मिलेगा। कुछ मिट्टी उट्टी भरा रहा, पता नहीं क्या है। यहाँ से एक तो पुल पास हुआ है बिहार के लिए, यहीं से डायरेक्ट पुल जाएगा बिहार में। कब होगा ये समझ लगा था। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं सोन नदी से। कम पानी होगा तो गड्ढा उड्ढा खानेगा। मिट्टी कहे के लिए यहाँ पे भरा जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन इधर लग रहा है कुछ काम स्टार्ट हो रहा है। हम लोग जपला से आ गए घर, बाइक को सर्विसिंग करवा के घर उर लगा दिए, खाना वाना खा के अभी निकले हैं। बस अब इस ब्लॉग को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। हमारा ब्लॉग आपको देखने में कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं, और लाइक शेयर करें, धन्यवाद। क्योंकि हमें भी व्यूज की ज़रूरत है। आपको इस ब्लॉग को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद, हमें टाइम देने के लिए। अब मिलते हैं आपसे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बने रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए अपंगा ब्लॉग्स।